हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वंदना। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बदलते मौसम में सर्दी खांसी से बचने के लिए 5 होम्योपैथिक बेस्ट मेडिसिन। तो फ्रेंड्स, लास्ट तक मेरे चैनल पे बने रहिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको जब आप ठंडे हवा में जब जाते हैं या वेदर जब चेंज होता है, ठंडी हवा लगती है, उसके बाद में अगर आपको कोल्ड कफ हो रहा है, सडनली आपको कोल्ड कफ हो रहा है या और हाई फीवर अगर आपको आ रहा है, तो आप उस कंडीशन में आप एक्ोनाइट का 30% से आप लेना स्टार्ट करिएगा। आपको उसके साथ में अगर हाई फीवर के साथ में अगर रेस्टलेस है या आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड का बहुत ज़्यादा हो रहा है, आप एकोनाइट का 30% से स्टार्ट करिएगा। अगर बच्चों को ऐसा है तो बच्चों को दिन में 2 बार 2-2 ड्रॉप आप एकोनाइट 30 का दीजिए। और बड़े लोग हैं तो बड़ों को आप दिन में 3 बार आप 4-4 इसका ड्रॉप आप ले सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड, हम बात करते हैं कि चेंजिंग वेदर में आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड हो रहा है, रनिंग नोज़ है आपकी, और जो अगर आपको नोज़ से जो वाटरी डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा बर्निंग है कि आपकी सराउंडिंग में नोज़ बहुत ज़्यादा सेंसिटिव अगर पता चल रही है, स्किन रेड हो रही है, बर्निंग हो रहा है उधर, वहाँ आप एलियम सीपा लेना स्टार्ट करिएगा फ्रेंड्स। 30 पोटेंसी में बच्चों को भी आप दे सकते हैं और बड़े भी आप दिन में 3 बार इसकी 4-4 ड्रॉप आप लेना स्टार्ट करिएगा फ्रेंड्स। रनिंग नोज के साथ में फ्रेंड्स, अगर आपको वाटरी आइज भी अगर होती है, आंखों से पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है, उस केस में भी आप एलियम सीपा आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको कोल्ड में जो डिस्चार्ज है, कोल्ड का जो डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा बर्निंग हो रहा है, आपको रेस्टलेस बहुत ज़्यादा हो रही है, एंजाइटी बहुत ज़्यादा हो रही है फ्रेंड्स, या आपको साथ में हेडेक भी अगर रह रहा है जैसे वेदर चेंज होता है, उस केस में अगर आपको ये सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं फ्रेंड्स, तो इस केस में फ्रेंड्स आप आर्सेनिकम एल्बम की 30 पोटेंसी आप लेना स्टार्ट करिएगा। तो सुबह खाली पेट आप लेंगे उतना अच्छा है। एक डोज आप खाली पेट ले सकते हैं। अगर आपकी कोई एलोपैथी मेडिसिन नहीं है तो आप खाली पेट लीजिए। अगर एलोपैथी मेडिसिन चल रही है तो उस एलोपैथी मेडिसिन और होम्योपैथिक मेडिसिन में 1 आवर का गैप करिएगा फ्रेंड्स। तो दिन में 3 बार आप लीजिए 4-4 ड्रॉप्स। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स कि अगर आपको फ्रेंड्स सडन अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ हो रहा है, मतलब ऐसा ज़्यादा अगर आपको खांसी हो रही है वेदर चेंजिंग में कि आपको खांसते खांसते अगर आपको चेस्ट पे अगर हाथ आपको रखना पड़ रहा है, उस केस में फ्रेंड्स आप ब्राइनिया अल्बा की 30 पोटेंसी आप लेना स्टार्ट करिए। ओल्ड एज हैं, ओल्ड एज पे आप ले सकते हैं। 30 पोटेंसी लीजिए, आप दिन में 3 बार लीजिएगा 4-4 ड्रॉप। और फ्रेंड्स, अगर आपको मतलब बहुत ज़्यादा खांसते टाइम आपको पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, या आप बात कर रहे हैं, बात करते करते आपको बहुत ज़्यादा पेन पता चल रहा है, या आप बात कर रहे हैं तब खांसी आपको आ रही है, तो इस केस में फ्रेंड्स आप ब्राइनिया अल्बा 30 पोटेंसी आप लेना स्टार्ट करिए फ्रेंड्स। अगर आप सोर थ्रोट है, आपको गले में बहुत पेन हो रहा है, इरिटेशन हो रही है एकदम, आप जब मुंह खोल के देखेंगे तो आपको रेड फील होगा, मुंह के अंदर रेडनेस रहेगी, और बहुत ज़्यादा अगर आपको कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है, फेस अगर आपका रेड है, बहुत तेज बुखार है, तेज बुखार के साथ साथ अगर फेस भी रेड हो रहा है आपको, उस केस में फ्रेंड्स आप बेलेडोना 30 पोटेंसी लेना स्टार्ट करिए फ्रेंड्स। फीवर के साथ आपको हेडेक है, शरीर बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन पता चल रहा है फ्रेंड्स,
बेलेडोना की 30 पोटेंसी स्टार्ट करिएगा। दिन में 3 बार 4-4 बूंद दिन में 3 बार आप लेना स्टार्ट करिएगा फ्रेंड्स। आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए आप मेरे चैनल पे बने रहिएगा। प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू, टेक केयर।